أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله وقال تعالى ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين تمام قسم کی حمد و ثنا کبریائی و بڑائی تعریف اور توصیف رب کائنات ذوالجلال والاکرام کے لیے ہے جس نے ہم سب کو پیدا کیا جو ہمارا خالق ہے ہمارا رازق ہے اللہ وحدہ لا شریک کی حمد و ثنا کے بعد درود اور سلام ہوں خاتم النبیین والمرسلین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کے تمام اصحاب پر اور آپ کی تمام آل پر اللہم صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر خلق کلی عزیز ساتھیو اور میرے دینی اور اسلامی بھائیو سب سے پہلے تو میں یہاں کی جماعت کا اور امیر جماعت عبدالجلیل صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے اس بندے ناچیز کو اس لائق سمجھا کہ علماء کے درمیان میں بھی کچھ اپنا یاد کیا ہوا رٹا ہوا سبق سنا سکوں اور یہ میرے لئے بڑی ہی خوش نصیبی کی بات ہے کہ علماء کی موجودگی میں مجھے بھی کچھ سبق سنانے کا موقع ملا اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے صحیح کہنے اور ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے جس موضوع کے تحت مجھے پابند کیا گیا ہے وہ موضوع نہایت ہی حساس اور وقت کے حالات کے اعتبار سے نہایت ہی سنجیدہ موضوع ہے اگر ہم اس موضوع کو اس کے حقیقی معنی میں سمجھ لیں اور اس صحیح اور غلط کی پہچان ہو جائے تو رب کعبہ کی قسم قرآن کریم کی اس آیت کے مطابق کہ اگر تم اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرنے والے ہو جاؤ یعنی ایک ایمان والے ہو جاؤ تو دنیا کی سرداری تمہارے قدموں میں ڈال دی جائے گی یہ حقیقت بات ہے میرا موضوع ہے موجودہ حالات میں اختلاف اور انتشار اور اس کا حل میں ایک طالب علم ہوں مکمل موضوع کی وضاحت تو نہیں کر سکتا کوشش کروں گا کہ اس کے کچھ جزئیات پر کچھ آپ کے سامنے بات رکھوں
अगर मुझसे कुछ गलती हो जाए तो अल्लाह से माफ़ी का तलबगार हूँ और उलमा की जमात से दरख्वास्त करता हूँ कि मेरी इसलाह करे। अजीज साथियों, ये मौजू नहायत ही संजीदा है। जैसा कि मैंने कहा है, अगर हम समझल इख्तिलाफ़ और इंतशार कहते किसे है तो यकीन जानना ये जो पूरी जमात उम्मत मुस्लिमा के नाम से जानी जाती है इसके अंदर इतने तफरक़े, इतने इख्तिलाफात, इतने इंतशारात न जाने किस किस नाम पे इकट्ठे कर दिए गए और लोग उन्हें हवा देकर अपनी रोटियां सेक रहे हैं, अपने आप को सही और गलत का पैमाना बताने वाला आलमबरदार कह ले रहे हैं। तो सबसे पहले हमें जानना ज़रूरी है इख्तिलाफ़ कहते किसे है। क़ुरान करीम ने इख्तिलाफ़ की तर्जुमानी करते हुए कहा फ़ख्तुलिफ़ल अहज़ाबु मिन बैनिहिम, कि इख्तिलाफ़ के माना हैं कि दो जमातों का अलग अलग हो जाना, दो चीज़ों का अलग अलग हो जाना, मुख्तलिफ हो जाना, ये इख्तिलाफ़ के माना है। दूसरे इख्तिलाफ़ के नाम पे एक चीज़ है इंतशार, इंतशार के माना है मुंतशिर होना, और इंतशार है शर से। और आप जानते हैं जब लफ्ज़ शर आता है तो फसाद जहन में आता है, तो लोगों ने इख्तिलाफ़ के माना को पलट कर उससे इंतशार के माना में ले लिया और लोगों के जहन में रखा हमारा इख्तिलाफ़ है, इख्तिलाफ़ है, और लोग इंतशार करते गए। आखिर ये हुए कि बड़े बड़े फसाद बरपा हो गए और उन फसादों की वजह से उम्मत मुस्लिमा कमज़ोर दर कमज़ोर होती चली गई। तो इस्लाम में इख्तिलाफ़ की तो इजाज़त है, इंतशार की नहीं। दूसरे, इख्तिलाफ़ का हक हर किसी को हासिल नहीं। इख्तिलाफ़ का हक जिसको हासिल है उसके लिए चंद उसूल हैं। इख्तिलाफ़ के नाम पर लोगों में इंतशार किया जाता है जबकि इंतशार के ताल्लुक से इस्लाम सख्ती से मना करता है, क्योंकि इंतशार फितना खड़ा करता है। तो कुरान करीम में कहा अल फितनतु अशद्दु मिनल कत्ल, के फितना जो है वह कत्ल से भी बड़ा गुनाह है। तो मालूम यह हुआ कि इंतशार की गुंजाइश ही नहीं है इस्लाम में। दूसरे माना है तनकीद के। तनकीद कहते हैं नकद करना। आज जिसकी मर्जी जो चाहे किसी पर भी नकद कर देता है, किसी के खिलाफ भी ज़बान खोल देता है। ऐसे ऐसे लोगों को मैंने देखा जिनका इल्म से दूर दूर तक की वाबस्तगी नहीं, लेकिन उनकी ज़बानें मैंने खुलती हुई देखी बड़े बड़ों के खिलाफ, जो इल्म के मैदान के हीरो हैं, जो इल्म के मैदान में जिन्होंने अपनी ज़िंदगी का बेशतर हिस्सा लगा दिया, और उनके खिलाफ ज़बानें खोलने वाले कौन? जो बेचारे काम करते हैं ज़राअत का, कुछ काम करते हैं इलेक्ट्रिशन का, ऐसे लोगों को बड़े बड़े आलिमों के खिलाफ ज़बान खोलते हुए देखा है। तो याद रखना, नकद की इजाज़त सिर्फ आलिम को है, आम आदमी को नहीं। इख्तिलाफ़ की इजाज़त है दायरे और उसूलों के दरमियान में, लेकिन नकद की इजाज़त सिर्फ आलिम को है, आम आदमी को नहीं। दूसरी है तहकीर। तहकीर की इजाज़त किसी को भी नहीं है। जैसे इंतशार की इजाज़त नहीं, ऐसे ही तहकीर की भी इजाज़त नहीं, ऐसे ही तजलील की भी इजाज़त नहीं। यानी किसी को हक है ही नहीं कि वह किसी को जलील करे, किसी को नीचा दिखाए, किसी की इज्जतों से खिलवाड़ करे, किसी को बदनाम करे, किसी की इज्जतों के परचम लहराए, किसी को हक नहीं है। क्यों? कुरान करीम ने कहा वतुइज्जु मन तशा वतुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। इज्जत जिल्लत का मालिक अल्लाह है, तो तुम होते कौन हो किसी की तहकीर करने वाले, किसी की तजलील करने वाले, किसी को रुसवा करने वाले? तुम्हारी हैसियत ही क्या है? तुम तो खुद अपने आप में कमज़ोर हो। जो रब का काम है वो तुम कर रहे हो। तो तहकीर और तजलील की इजाज़त भी किसी को नहीं है। अजीज साथियों, इख्तिलाफ दो किस्मों पर मुश्तमिल है। इख्तिलाफ मकबूल, जो मकबूल है, जैसे अल्लाह रब्बुल इज्जत की जिससे वहदानियत, उसकी रुबूबियत, उसकी तख्लीकियत जाहिर होती है, दिन और रात का इख्तिलाफ, गोरे और काले का इख्तिलाफ, छोटे और बड़े का इख्तिलाफ, एक इख्तिलाफ मज़मूम है जो इस्लाम में जायज़ ही नहीं। और उसी इख्तिलाफ को इंतशार से मैंने ताबीर दिया है।
अब इख्तिलाफ़ के ताल्लुक़ से कुछ बातें मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कहा वलौ शाअ रब्बुका लजअलन नास उम्मतन वाहिदा, अगर रब चाहता तो सबको एक उम्मत बना देता, अगर रब चाहता तो सबको एक उम्मत बना देता, उसकी मर्जी है, उसकी मशीयत है। ऐसा क्यों? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाया, और अशरफुल मखलूक़ात जब बनाया तो उसके अंदर एक सलाहियत रखी, और वो सलाहियत रखी तमीज़ की, एक उसके मेयार की, मकाम की, और जानवरों परिंदों की तरह उसे कैद नहीं किया, बल्कि उसके इख्तियार दे दिया कि तुझे इख्तियार है, सही और गलत तेरे सामने बयान कर दिए गए, तुझे इख्तियार है कि तू सही को चुन ले या गलत को चुन ले। ये उसके अशरफियत की वजह से है, उसके सबसे ज़्यादा अक्रम होने की वजह से है कि अल्लाह ने उसको इख्तियार दिया है। लेकिन अफसोस सद अफसोस कि लोगों ने इसका नाजायज़ फ़ायदा उठाया, और उस चीज़ का इतना नाजायज़ फ़ायदा उठाया कि हर चीज़ में इख्तिलाफ़ कर बैठे। जब इख्तिलाफ़ की बात आती है तो यह तो इंसान का इख्तिलाफ़ होगा कौल से किसी की बात से, या किसी के फ़ैल से, या किसी का राय से, इन तीन जो चीज़ों से इंसान इख्तिलाफ़ करता है। अब इख्तिलाफ़ की वजह क्या है, इख्तिलाफ़ होता क्यों है? इख्तिलाफ़ के ताल्लुक से सबसे पहली वजह है जो होता है इल्म व फिरासत, इल्म की कमी की वजह से। अगर इंसान का इल्म कम है तो वो अपनी सोच के दायरे में सोचता है, गौर करता है, और फौरन अपनी ज़बान खोल देता है, ये गलत। दूसरे, जहनी सतह एक जैसी नहीं है, इसलिए इख्तिलाफ़ होता है, सब एक जैसा नहीं सोचते, अगर एक जैसा सोचते तो इख्तिलाफ़ ना होता। तीसरे, मिजाज एक जैसे नहीं है, अगर इंसान हम मिजाज हो तब भी इख्तिलाफ़ नहीं होता। और तबीयतें एक जैसी नहीं है, अगर तबीयतें एक जैसी होती तो भी इख्तिलाफ़ ना होता। और फहमो समझ, इंसान एक ही चीज़ को दो तरीके से सोचता है, और जब दो तरीके से सोचता है तो इख्तिलाफ़ हो जाता है। और एक चीज़ है बसीरत, उसका इल्म उसको वहाँ तक नहीं दिखाता जहाँ तक दूसरा इल्म वाला देख रहा है, इसलिए वो फौरन अपनी ज़बान खोल देता है और इख्तिलाफ़ कर बैठता है। और सातवीं चीज़ है गलत फहमी, गलत फहमी बड़ी ही बुरी चीज़ है, इसकी वजह से भी इख्तिलाफ़ होता है। अब सवाल ये पैदा होता है, इख्तिलाफ़ का हक़ किसको हाकिल है, कौन इख्तिलाफ़ कर सकता है? मेरे भाइयों, इख्तिलाफ़ जो है हर कोई कर सकता है, लेकिन चंद उसूलों के साथ। उसमें सबसे पहला उसूल ये है, अगर कोई इख्तिलाफ़ करना चाहता है तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस आपको याद होगी, अल मुस्लिमु मन सलीम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही। अगर इख्तिलाफ़ करना चाहते हैं तो सबसे पहली वजह और सबसे पहली शर्त यह है कि एक मुसलमान के हाथ और उसकी ज़बान से दूसरा मुसलमान महफूज रहे। अगर इस शर्त का पाबंद है तो इख्तिलाफ़ कर सकता है। लेकिन अफसोस ये है कि इख्तिलाफ़ करने के लिए शर्त ही नहीं जानते, और जब शर्त ही नहीं जानते तो फिर उनकी ज़बानों पर लगाम नहीं रहता, उनके हाथों पर लगाम नहीं रहता, वो न जाने क्या क्या बोलते चले जाते हैं और क्या क्या कहते चले जाते हैं, उनकी ज़बानें ऐसे हो जाती हैं जैसे शैतान की ज़बान से बोल रहे हों, इंसान की ज़बान से नहीं। वो किसी की ज़िंदगी से खिलवाड़ कर बैठते हैं, किसी की इज्जतों से खिलवाड़ कर बैठते हैं, किसी की ज़िंदगी को तबाह और बर्बाद कर देते हैं। क्यों? इसलिए कि इस इख्तिलाफ़ की जो उसूल और ज़ाबता है वो नहीं जानते। पहली शर्त यह है इख्तिलाफ़ करने वाले के लिए कि उसके पास इस चीज़ का इल्म हो, अल मुस्लिमु मन सलीम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, कि उसके हाथ और उसकी ज़बान से दूसरा मुसलमान महफूज रहे। अब इस सोच के साथ इख्तिलाफ़ करे, इस समझ के साथ इख्तिलाफ़ करेगा तो अब वो अपने दायरे में रहेगा, इस्लामी हदूद में रहेगा, उसे पामाल नहीं करेगा। दूसरी चीज़, इख्तिलाफ़ करने वाले के लिए जिस ज़बान का इस्तेमाल करना, कुरान करीम ने बड़े ही साफ अंदाज में उस उसूल को बयान किया, उदउ इला सबील रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसनति वजादिलहुम बिल्लती अहसन, कि जिस ज़बान से तुम इख्तिलाफ़ कर रहे हो वो ज़बान पे लगाम हो किस चीज़ की,
قرآن کریم کے اصولوں کی اس زبان پر لگام ہو, شریعت کی اس زبان پر لگام ہو, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے اصولوں کی. اگر ان اصولوں کے خلاف اختلاف کیا تو رب کعبہ کی قسم وہ اختلاف نہیں رہتا, وہ انتشار بن جاتا ہے, تنقید بن جاتی ہے, اور وہ انتشار اس درجے کا بن جاتا ہے کہ امت کے متحد اور بہترین طبقے کو منتشر کر دیتا ہے, فساد ڈال دیتا ہے اور اس سے بڑے بڑے نقصان ہو جاتے ہیں. کہا وَجَادِلْهُمْ بِالَّتِي أَحْسَنُ, جو زبان استعمال کر رہے ہو وہ نہایت ہی خوبصورت ہو, اس زبان سے لگے کہ اختلاف کی وجہ سامنے والے سے بغض نہیں, حسد نہیں, بلکہ محبت ہے, اس سے الفت ہے, اس سے انسیت ہے, وہ اصلاح چاہتا ہے, وہ تمہیں تحقیر نہیں چاہتا, ذلیل کرنا نہیں چاہتا, تمہیں نیچا دکھانا نہیں چاہتا, بلکہ وہ تمہاری اصلاح چاہتا ہے, اپنی اصلاح چاہتا ہے. اگر زبان یہ ہے تو اختلاف کی اجازت ہے, اور اگر زبان یہ نہیں تو قرآن کہتا ہے اختلاف کا تجھے حق حاصل ہی نہیں, کیوں اختلاف کرتے ہو؟ تو دوسری شرط اختلاف کی کہ اختلاف کے لیے جس زبان کا استعمال کیا جائے اس زبان کو یاد ہو, اس دل کو یاد ہو, اس ذہن کو یاد ہو. ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ والموعظۃ الحسنہ وجادلہم باللتی ہی احسن, یاد اس سے خوب اچھے سے یاد ہو تو اختلاف کا حق حاصل ہے. میرے بھائیو, فرعون کو آپ سب جانتے ہیں, بہت اچھے سے جانتے ہیں. فرعون کتنا ظالم اور جابر تھا, کیسا اس کا دور گزرا. آپ کو معلوم ہے کہ فرعون کے پاس جب اللہ نے اپنے نبی موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا اور ان کے بھائی ہارون علیہ السلام کو تبلیغ کے لیے بھیجا تو انہیں تنبیہ کی, انہیں نصیحت کی, کیا فَقُولَ لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا لَعَلَّهُ, کہ آپ جو زبان استعمال کرنا سخت نہیں کرنا, نرم زبان استعمال کرنا, نرم زبان استعمال کرنا, اصلاح والی زبان استعمال کرنا, دشمنی والی نہیں, بغض والی نہیں, حسد والی نہیں, نفرت والی نہیں, کناہ والی نہیں, تکبر والی نہیں. تو تمہیں زبان استعمال کرنی ہے وہ محبت والی, اسے احساس دلانا ہے کہ ہم تمہارے مخلص ہیں, تمہارا فائدہ چاہتے ہیں, نقصان نہیں چاہتے, ہم تمہارے عزیز ہیں, تمہارے قریبی ہیں, ہم تمہاری آخرت سنوارنا چاہتے ہیں, تم اپنی آخرت کو برباد کر رہے ہو, ہم تمہیں دعوت دیتے ہیں ایسے رب کی طرف جو تمہارا بھی رب ہے, ہمارا بھی رب ہے. یعنی اس بات کے کہنے کے لیے اس دشمن کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے نبی موسیٰ علیہ السلام کو جس چیز کا حکم گا, فَقُولَ لَهُ قول اللین لعلہ, کہ آپ زبان استعمال کرنا تو نرم استعمال کرنا. تو برا میرے بھائیوں بتاؤ, تم اپنے بھائی سے اختلاف کرتے ہوئے جو زبان استعمال کرتے ہو وہ نرم ہوتی ہے؟ ہرگز نہیں. اس زبان سے نفرت جھلکتی ہے, اس زبان سے حسد جھلکتا ہے, اس زبان سے تحقیر جھلکتی ہے, اس زبان سے تمہاری ایسا لگتا ہے کہ پرانی دشمنی نکال رہے ہو اور پھر کہتے ہو ہم تو اصلاح کی باتیں کرتے ہیں. کون سی اصلاح کی باتیں؟ تم نے اپنی زبان سے اس اصلاح کی باتوں کو ختم کر دیا, اپنی زبان سے اس اصلاح کی باتوں کی خوبصورتی کو نیست و نابود کر دیا, پھر تمہیں حق نہیں اختلاف کرنے کا. تو معلوم یہ ہوا اختلاف کرنے کے لیے تین شرطیں جو میں نے آپ کے سامنے بیان کری. پہلی, ذہن میں یہ بات ہو کہ میری زبان سے, میرے ہاتھ سے میرے مسلمان بھائی کو تکلیف نہ پہنچے. دوسرے, جو زبان استعمال کی جائے نہایت ہی خوبصورت الفاظ, اچھے سنجیدہ زبان ہو. تیسرے, وہ نرم زبان ہو, سخت زبان نہ ہو. اگر ان تین اصولوں کو جانتے ہیں تو آپ کو اختلاف کا حق حاصل ہے, اور اگر یہ تین اصول آپ کی زندگی میں نہیں ہے تو پھر اختلاف نہیں ہے. میرے بھائیوں, اختلاف کا حل کیا ہے؟ اختلاف کا حل یہ ہے, قرآن کریم نے بڑے ہی صاف انداز میں بیان کیا. حل بیان کرنے سے پہلے میں آپ کے سامنے ان دونوں اور تینوں اصولوں پر عمل کرنے والے دو عظیم شخصیتوں کو ذکر کرتا ہوں. ایسی شخصیتیں کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے بڑا مقام رکھتی ہیں. سب سے پہلے اختلاف ہوا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات پر. جیسے ہی اجتماعی اختلاف ہوا اور اختلاف اس درجے کو بڑھ گیا کہ کون, عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ غصے سے اپنی تلوار کو کھینچ لیتے ہیں
और कहते हैं अगर किसी की जबान से यह निकला कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से रुखसत हो गए हैं, रब्बे काबा की कसम उसकी उसका सर तन से जुदा कर दूंगा। इतने होश खो बैठे एक पूरे सहाबा में, उन सहाबा में जिनके ताल्लुक से कुरान कहता है रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ुअन, अल्लाह उनसे राजी है, वो अल्लाह से राजी है। उस सहाबा की अजीम जमात में और उस अजीम जमात के सबसे अजीम इंसान में जिसके ताल्लुक से मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु होते, लेकिन मोहब्बत आपसे उनसे इस कदर थी कि इख्तिलाफ कर बैठे और कहा अगर किसी ने कहा कि अगर मेरे नबी दुनिया से चले गए तो उसका सर तन से जुदा कर दूंगा। लेकिन अल्लाहु अकबर, वो उसूलों के पाबंद थे, उसूलों को जानने वाले थे, उन उसूलों को जिनको कुरान करीम कहता है फइन तनाज़अतुम फी शैइन फरुद्दूहू इलल्लाह, कि जब भी तुम्हारे में तनाज़ो हो जाए, जब भी तुम्हारे में इख्तिलाफ हो जाए तो फौरन उस इख्तिलाफ को हल के लिए अल्लाह उसके रसूल की तरफ लौटा दो। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला इस कायनात के नबियों के बाद सबसे अजीम हस्ती मिंबर पर खड़े हुए ऐलान किया, ऐलान करते हैं अला मन कान याबुदु मुहम्मदन, अला मन कान याबुदु मुहम्मदन, जो आज तक मुहम्मद रसूलुल्लाह की इबादत करता है तो यकीन के फइन मुहम्मदन कद मात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं, इंतकाल हो चुका है। और याद रखो व मन कान याबुदुल्लाह, और जो अल्लाह की इबादत करता था फइन अल्लाह हय्युन ला यमूत, तो अल्लाह बाकी है, कभी उसको मौत नहीं आएगी। और फिर कहा إنك ميت وإنهم ميتون, फिर आयत पढ़ी وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه। अल्लाह अकबर, ये थे अस्हाब रसूल, वो सहाबा जब तक अपने होश में नहीं थे, जैसे अबू बकर सिद्दीक رضی اللہ تعالی عنہ के ये अल्फाज कानों में पढ़े अल्लाह की कसम ऐसे खामोश हो गए, अपने इख्तिलाफ को ऐसे दबा दिया कि जबान से एक अल्फाज भी निकालना गवारा ना समझा और अपने आप में शर्मिंदा हुए, मैं मोहब्बत के जज्बे में क्या इख्तिलाफ कर बैठा, क्या कर बैठा। और वो हमेशा कहते रहे अल्लाह, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु पर रहम फरमाए, उन्होंने आयत पढ़ी ऐसा महसूस हुआ कि गवाया वो आयत मेरे ही लिए नाजिल हुई है। तो हल क्या है, उसको लौटा दो अल्लाह उसके रसूल की तरफ। बात समझ में आई ना, यह है इख्तिलाफ का हल। लेकिन अफसोस हमारे सामने दलीलों पर दलीलें दे दी जाएं, हमारे सामने कुरान की आयतें पढ़ती खूब पढ़ी जाएं, अहादीस सही आप पढ़ते रहो, लेकिन हम जहां वहीं रहेंगे। फिर कहते हो मुसलमान हैं, नहीं मुसलमान नहीं, तुम कुछ और हो, जिसको इस्लाम कहता है मुनाफिक। मेरे भाइयों, ईमान वाले की शान यह है रब्बिका ला यूमिनून हत्ता युहक्किमूका फीमा शजर बैनहुम, जब नबी का हुक्म आ जाए, कुरान की आयत आ जाए, कुरान की आयत आ जाए तो यकीन जानो मेरे भाइयों, ईमान वाला खामोश हो जाता है। क्यों? वो इसलिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात उसके लिए आखिरी बात है। ये पहली मिसाल, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद एक इज्तिमाई और इख्तिलाफ हुआ, बड़ा इख्तिलाफ, और आज भी हमारे में उस इख्तिलाफ के लिए बहुत कुछ करते हैं। वो क्या है? ओहदे का इख्तिलाफ, अल्लाह के नबी के बाद खलीफा किसको बनाया जाए। अंसार कहते हैं हमें बनाया जाए, मुहाजिर कहते हैं हमें बनाया जाए, और अल्लाह के नबी के ख़ानदान वाले कहते हैं हमें बनाया जाए। एक अजीम इख्तिलाफ हुआ, अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फिर हदीस रसूल पढ़ी, कहा अल अइमतु मिन कुरैश, के इमाम जो खलीफा जो वो कुरैश में से होगा। ये एक अल्फाज, एक छोटा सा जुमला सुना, सबकी जबानों पर ताले लग गए, ऐसे हो गए कि कुछ जानते ही ना हो, कुछ पहचानते ही ना हो, बिल्कुल खामोश हो गए, सारे इख्तिलाफात खत्म हो गए। इज्तिमाई इख्तिलाफ की मिसाल दी है मैंने कि जैसे ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुनी, जबान खामोश। आज हमारे अजीज कितनी हदीसें सुनते हैं लेकिन जबान खामोश रहती है, तावील करते हैं, तदबीरें करते हैं, उनमें खामियां निकालते हैं, नहीं यूं नहीं यूं है, बात ऐसे नहीं ऐसे थी, ऐसा क्यों? इसलिए कि वो हकीकत में वो अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचानने वाले नहीं हैं। मेरे भाइयों, इनफरादी इख्तिलाफ हुआ उमर बिन खत्ताब और अबू बकर सिद्दीक में रज़ी अल्लाह तआला, बहुत चीज़ों में इख्तिलाफ था, लेकिन इख्तिलाफ उनकी मोहब्बतों को कम ना कर पाया,
उस इख्तिलाफ की वजह से उनके दिलों में नफरत ना आई, उस इख्तिलाफ की वजह से उन्होंने इंतिशार ना किया, बल्कि हालत ये थी कि जब अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन दुनिया से रुखसत होने का वक्त करीब आया तो खलीफा उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन को बनाया और कहने वाले ने कहा कि आप हमारे ऊपर ऐसे सख्त इंसान को खलीफा बनाने जा रहे हैं जिसके ताल्लुक से आप सख्त मिजाजी जानते हैं, अल्लाह को क्या जवाब दोगे? उस अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उस वक्त कहा था कि मैं अल्लाह से कहूँगा, ए अल्लाह तेरे बंदों में जो सबसे बेहतरीन इंसान था मैं उसको खलीफा बना के आया हूँ। जबकि इन दोनों में कुछ मसाइल में आपस में इख्तिलाफ था। अबू बकर सिद्दीक के अल्फाज हैं, उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सामने किसी कहने वाले ने कहा कि ए उमर आप अबू बकर से बेहतर हैं, अल्लाह की कसम रो पड़े, आंखों से आंसू जारी हैं और कहते हैं कि अल्लाह की कसम उमर और अहले उमर अबू बकर की एक रात के बराबर नहीं हो सकते, एक रात के बराबर भी उमर और अहले उमर नहीं हो सकते। ये मकाम है अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु का। मेरे भाइयों आपस में इख्तिलाफ हो लेकिन उससे मोहब्बत कम नहीं होनी चाहिए, इख्तिलाफ हो लेकिन उससे अदावतें नहीं होनी चाहिए, इख्तिलाफ हो उससे आपस में बुग्ज नहीं होना चाहिए, इख्तिलाफ हो उससे इंतशार नहीं होना चाहिए। आपस में ऐसे ही रहना चाहिए जैसे असहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहते थे। ये मैंने आपके सामने इज्तिमाही इख्तिलाफ की मिसाल भी पेश की, इनफरादी इख्तिलाफ की मिसाल भी पेश की। मेरे भाइयों दूसरा जिसे आप इख्तिलाफ कहते हैं लेकिन हासिल में वो इंतिशार होता है, और आज इंतिशार को हम इख्तिलाफ कर बैठे, इंतिशार को हम असल में इख्तिलाफ समझ बैठे, इसी वजह से हम वो सारे काम करते हैं कि जिनकी वजह से इंतिशार होता है, जिनकी वजह से इंतिशार फैलता है, जिनकी वजह से उम्मत दो टुकड़ों में बटी हुई है, जिनकी वजह से तो हम्बली तो शाफाई तो हनफी तो अहले हदीस तो किसी के ताल्लुक से कहा तो शिया तो फुला तो फुला। आज एक कलिमा पढ़ने वाले, एक नबी को मानने वाले, एक काबे की तरफ नमाज पढ़ने वाले, एक किताब को मानने वालों में इतनी जमाते हैं, इतनी जमाते हैं कि गैर भी देख कर हंसते हैं कि ये देखो एक कलिमा पढ़ते हैं कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, कहते हैं कि हमारा काबा एक है, कहते हैं कुरान एक है, कहते हैं नबी एक है, कहते हैं अल्लाह एक है, लेकिन फिर भी देखो इसमें कितने टुकड़ियां हैं, कोई किस नाम पे बटा हुआ है, कोई किस नाम पे बटा हुआ है, आखिर बटा क्यों है कभी सोचा? इसलिए मेरे भाइयों सोचो गौर फिक्र करो, असल बटने की वजह और बांटने की वजह इंतिशार इख्तिलाफ नहीं, इख्तिलाफ से उम्मत नहीं बढ़ती इंतिशार से बढ़ती है, इख्तिलाफ से फसाद बर्पा नहीं होते इंतिशार से होते हैं, इख्तिलाफ से हसद नहीं आता इंतिशार से हसद आता है, इख्तिलाफ से बुग्ज नहीं आता इंतिशार से बुग्ज आता है। मेरे भाइयों उसकी चंद मिसालें देकर मैं बात को ख़त्म करता हूँ। आखिर इंतिशार होता क्यों है? कुरान करीम ने बड़े ही वाज़ह अंदाज में कहा वला तत्तबिल हवा फयुदिल्लक अन सबीलिल्लाह, जब इंसान अपनी ख्वाहिश को सही समझ लेगा, अपने ख्वाहिश का पैरोकार हो जाएगा, जो उसका नफ्स कहता है उसको मानने वाला हो जाएगा, तो कुरान कहता है मैं नहीं कहता फयुदिल्लक अन सबीलिल्लाह, तो वो अल्लाह के सीधे रास्ते से हट जाएगा। ईमानदारी से बताओ जो कोई सीधे रास्ते से हट जाए क्या वो सिरात मुस्तकीम पर चल सकता है? नहीं। फिर उसकी सोच सही सोच, जो उसने कहा वो सही, जो उसने सोचा वो सही, जो उसने किया वो सही, जो उसकी जबान से निकल गया वो सही, बस उस वही सही है, उसके अलावा कोई आलिम सही नहीं, कोई अल्लामा सही नहीं, कोई मुफ्ती सही नहीं, कोई अमीर सही नहीं, कोई बड़ा सही नहीं, कोई लीडर सही नहीं, कोई इमाम सही नहीं। क्यों? इसलिए कि अब वो अपनी ख्वाहिशात का पैरोकार हो चुका है, और जब इंसान अपनी ख्वाहिश का पैरोकार हो जाता है तो शैतान उसके ऊपर मुसल्लत हो जाता है, उसके दिल को जकड़ लेता है और उसके अमालों को वज़य्यन लहुम शैतान अमालहुम, और शैतान उसके अमालों को इतना मुज़य्यन कर देता है कि वो उसे सही समझता है और फिर वो इख्तिलाफ करता जाता है करता जाता है, उसे मालूम नहीं होता इंतिशार हो रहा है। ईमानदारी से बताओ क्या ऐसा नहीं है मेरे भाई? यो ऐसा ही है। दूसरी वजह इल्म की कमी की वजह से इंतिशार होता है। कुरान करीम ने कहा وَإِنَّ كَثِيرًا لَّيُضِلُّونَ بِأَهْوَائِهِم بِغَيْرِ عِلْمٍ, बहुत सारे लोग अपनी ख्वाहिशात और अपनी कम इल्मी की वजह से लोगों को गुमराह करते हैं, बहुत से लोग अपनी ख्वाहिशात और अपनी कम इल्मी की वजह से लोगों को गुमराह करते हैं।
क्या ऐसा नहीं है कि आज सबसे ज्यादा अगर जबानें खुलती हैं तो हमारे नौजवानों की जमात की, आज हमारे नौजवान जो जमात के हैं अहले तौहीद हैं, दो से चार किताबें पढ़ लें फिर वो किसी अमीर को अमीर नहीं मानते, किसी बड़े को बड़ा नहीं मानते, किसी इमाम को इमाम नहीं मानते, किसी आलिम को आलिम नहीं मानते, किसी मुफ्ती को मुफ्ती नहीं मानते, किसी अल्लामा को अल्लामा नहीं मानते। अब कहते हैं जो हमने सुना वो सही, जो हमने सोचा वो सही, जो हमने कहा वो सही, वो बराबर नहीं, वो बराबर नहीं, वो बराबर नहीं, इसके अलावा तू ही बराबर है, शैतान ने भी ऐसे कहा था बस मैं ही बराबर हूँ। तो मालूम ये हुआ मेरे भाइयों, ये इंतिशार की वजह बड़ी गलत है। अगर तुम्हारे अल्फाज, तुम्हारी जबान ऐसे अल्फाज इस्तेमाल कर रही हैं तो सोच लो कहीं ऐसा ना हो ये शैतानी अल्फाज हो, ये शैतानी वसवसे हो, ये शैतानी चालें हो जो तुमको गुमराह कर रही हैं तुम्हारी दिल की वजह से, तुम्हारी ख्वाहिशात की वजह से। तो मेरे भाइयों, दूसरी इंतिशार की वजह होती है इल्म की कमी। तीसरी चीज ज़ाती मफाद, जब ज़ाती मफाद होता है ना फिर आंखों पर पर्दा पड़ जाता है, बस अब उसे मफाद को दिखना है, उसके लिए वो खूब चीज़ें दलीलें तलाश करता है, ऐसी दलीलें कि दूसरे को ज़ेर किया जाए। अगर ऐसा है ज़ाती मफाद तो अल्लाह की कसम वो इख्तिलाफ नहीं, वो इंतिशार है, फसाद है। और फसाद आप जानते हैं क्या है, तासुब की वजह से इख्तिलाफ करते हैं और बुग़्ज़ व हसद की वजह से इंतिशार करते हैं। मेरे भाइयों, अल्लाह के ने कुरान करीम में इसको बड़े वाज़ह अंदाज में कहा, वमिन शर्री हासिदिन इदा हसद। शर जानते हैं ना, इंतिशार शर से है कि जब इंसान के अंदर शर आ जाता है, हसद आ जाता है, बुग्ध आ जाता है, तासुब आ जाता है, तो फिर वो किसी अच्छे को अच्छा नहीं समझता, वो फिर किसी बड़े को बड़ा नहीं समझता, वो फिर किसी आलिम को आलिम नहीं समझता, वो फिर कुरान की तालीम हासिल करने वाले को कुछ भी नहीं मानता। दो कोड़ी के आदमी, इनकी हैसियत क्या है जी, ये हमारे गुलाम हैं, हमारा खाते हैं, हमारा पीते हैं, हमने खिलाए तो ये मोहताज हैं, इनकी ज़बान ऐसे अल्फाज अदा करती है। इसी वजह से आज इस चीज का शिकार बड़े बड़े हो गए, जबकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आयत सिखलाई गई, वमिन शर्री हासिदिन इदा हसद। ए नबी, आप पनाह तलब कीजिए किससे, हसद करने वाले से जब वो हसद करे, हसद करने वाले के शर से जब वो हसद करे। और आप जानते हैं हसद में सब चीज़ें आती हैं, बुग्ज भी आता है, तासुब भी आता है, किना भी आती है, नफरत भी आती है, ये सारी चीज़ें हसद में हैं। लेकिन इन चीज़ों से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिखलाया गया, वमिन शर्री हासिदिन इदा हसद, कह नबी पनाह तलब करो ऐसे इंसान से, ऐसे शख्स से जिसके दिल में हसद उमंड गया हो, उसके शर से पनाह मांगो, क्योंकि जब इंसान हसद पर उतर आता है तो फिर वो किसी को नहीं देखता। और आपको मालूम है इंतिशार कैसे होता है, किन वजह से होता है, उन सारी चीजों से इस्लाम ने रोका है। पहली चीज हसद, दूसरी चीज जब इंसान को किसी से हसद हो जाए अब वो क्या करता है, प्लानिंग करता है, उसके ऐब टटोलता है, क्योंकि जब ऐब आएंगे तभी कुछ बोलेगा, ऐब खूब तलाश करता है, नहीं मिलते बनाता है, और फिर उन ऐबों को तलाश करके अपनी जबान खोलता है। कुरान करीम ने पहली चीज पर नकेल लगा दी, कहा किसी को ऐबों को मत तलाश करो, वला तजस्सुसू, क्यों, अगर ऐब तलाश करोगे इससे इंतिशार होगा, और इंतिशार होगा तो फसाद होगा, और फसाद होगा तो ये उम्मत इख्तिलाफ, उम्मत में इख्तिलाफ हो जाएगा, और उम्मत का एक अजीम तबका इसका शिकार हो जाएगा। इस चीज से मना किया, जब इंसान ऐब तलाश कर लेता है तो फिर उन्हें क्या करता है, लोगों में बांटता है, लोगों के जहनों में उन चीजों को पैवस्त करता है। कुरान करीम ने फिर रोक दिया, वला यक्तब बाज़ुकुम बाज़ा, आप किसी के ऐब तलाश करके उसकी चुगल नहीं करो, एक दूसरे की चुगलखोरी ना करो, क्यों, इससे इंतिशार होता है, और इंतिशार होता है तो फसाद होता है, और जब फसाद होता है तो उम्मत का एक अजीम तबका उसका शिकार हो जाता है। मेरे भाइयों, और किस चीज से मना किया, उन तमाम वजहों से कुरान करीम ने मना कर दिया जिनकी वजह से इंतिशार होता है। जब ये इंसान दोनों काम कर लेता है, ऐब मिल जाते हैं, ऐसा ऐसा लोगों के कान में कानाफूसी करता है, तो फिर क्या करता है, लोगों के जहनों को बरगलाता है, लोगों के जहनों को बरगलाता है। और इसी बात से कुरान करीम ने कहा, इजतनिबू कसीरन मिनज़्ज़न इन बाज़ज़्ज़न इस्म, के बुरे गुमान से बचो, क्यों, इसलिए कि बुरा गुमान गुनाह है। जब इंसान किसी के ताल्लुक से बुरा गुमान रख लेता है, उसकी सारी अच्छाइयों पे पर्दा पड़ जाता है, उसके सारे कामों को ढांप लेता है, फिर सब उसकी बुराई बुराई दिखती है, यह है उसकी सोच। प्लानिंग से काम करता है फसाद करने वाला,
इंतिशार करने वाला, लेकिन अल्लाहु अकबर, वो अल्लाह है, वो खालिक है। उसने तमाम चीज़ों को पहले बयान कर दिया कि फसाद करने वाला, इंतिशार करने वाला इन रास्तों से आएगा। इन रास्तों से होशियार रहना, ऐब मत तलाश करना, वला तजस्सुसू, उसे चुगलखोरी में मत तकसीम करना, का वला यक्तब बाज़ुकुम बाज़ा, बुरे गुमान से बचना, इज्तनिबू कसीरन मिनज़्ज़न, इन्न बाज़ज़्ज़न इस्मु, वला तजस्सुसू वला यक्तब बाज़ुकुम बाज़ा। मेरे भाइयों, अब क्या करता है, सारी प्लानिंग उसकी है इंतिशार करने वाले की, अफवाहें फैलाता है। और जब अफवाहें फैल जाती है ना, अल्लाह की कसम, ऐसी मिसाल आपके सामने है, आज तक तारीख ने इतना अजियतनाक, इतना शदीद दिन नहीं देखा जितना अफवाहों को फैलाकर इस कायनात के अंबिया के बाद सबसे अजीम हस्तियों को शिकार कर गया। अफसोस होता है, लेकिन अल्लाहु अकबर, कुरान भी बड़ी बेमिसाल किताब है, ऐलान करती है, इन जाअकुम फासिकुम बिनबइन फतबयनु अन तुसीबू कौमन बिजहालतिन फतुसबिहू अला मा फअलतुम नादिमीन। कुरान कहता है, कोई भी अफवाह तुम्हारे पास आए, कोई भी तुम्हारे से किसी के ताल्लुक से कुछ कहे, इन जाअकुम फासिकुन, कोई भी फासिक इंसान, फासिक जानिब से खबर आए, तो तुम पर लाजिम और जरूरी है, फतबयनु, कि तुम उसकी तहकीक करो, सुनी सुनाई बात पर अमल न करो। क्यों? इसीलिए कि हो सकता है उसकी जहालत, उसकी दुश्मनी, उसका बुग्ज, उसकी नफरत तुम्हें किसी मुसीबत में डाल दे और बाद में तुम्हें शर्मिंदा होना पड़े। ये मैंने नहीं कहा, कुरान ने कहा, किसी भी अफवाह पर कान न लगाओ, उसकी तहकीक करो। आज बेशुमार तंजीमें इसी चीज का शिकार हैं, और अगियार सबसे पहले अफवाहें उड़ाते हैं, और ऐसी ऐसी अफवाहें उड़ा देते हैं कि लोग गलत बात को जल्दी तस्लीम कर लेते हैं और मान लेते हैं, हाँ फुला चोर है, हाँ फुला फुला है, हाँ फुला ने फुला का माल खा लिया, अच्छा उसका साथ ऐसा हो गया, सारी बातें मान लेते हैं। इज्जतदार आदमी जलील हो जाता है और लोग उसका शिकार हो जाते हैं, वो लोग जो अच्छे भोले हैं। इसीलिए कुरान करीम ने कहा, इन जाअकुम फासिकुम बिनबइन फतबयनु, कि जब भी फासिक जानिब से कोई खबर आए तो होशियार हो जाना। ये इख्तिलाफ करने वाला नहीं, ये इंतिशार करने वाला है, और इंतिशार करने वाले से एक ईमान वाले का कोई ताल्लुक नहीं, एक मुसलमान का कोई ताल्लुक नहीं। क्यों? इसलिए कि ईमान वाला इख्तिलाफ तो कर सकता है, इंतिशार नहीं कर सकता। और आपको मालूम है इल्ज़ाम लगाए जाते हैं चोरी के किसके? मेरे भाइयों, इल्ज़ाम लगाने वाले के ताल्लुक से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जहन्नमियों का खून और पीप पिलाया जाएगा, जहन्नमियों का खून और पीप पिलाया जाएगा। किसको? इल्ज़ाम लगाने वाले को, तोहमत लगाने वाले को। आज तोहमत आसान बात है, किसी पर किसी चीज़ की तोहमत लगा दो, एकदम मान लेते हैं। तो मेरे भाइयों, आपको ज़रा एक मिसाल दे के बात ख़त्म करता हूँ, क्योंकि मेरा वक्त ख़त्म हो रहा है। आपको मालूम है, अगर ये सारी चीज़ें किसी में पाई जाएं, तो याद रखना उससे दूर हो जाना, उससे दूर हो जाना। क्यों? इसीलिए कि वो इख्तिलाफ़ करने वाला नहीं है, वो इंतिशार करने वाला है, और ईमान वाला इख्तिलाफ़ करता है, इंतिशार नहीं करता। मैंने मिसालें भी दी, असहाब रसूल में इख्तिलाफ़ हुआ, ख़त्म हो गया। क्यों? दलील के आ जाते ही इख्तिलाफ खत्म हो जाता है, लेकिन इंतिशार खत्म नहीं होता दलीलों से, इंतिशार खत्म नहीं होता दलीलों से, याद रखना। और मेरे भाइयों, वो अस्हाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनके ताल्लुक से कुरान कहता है लकद रजी अल्लाह अनहुम रजुअन, कि अल्लाह उनसे राजी है, वो अल्लाह से राजी है। कहीं कहता है वो अल्लाह बैन कुलूबिहिम, ऐ नबी, तमाम अंबिया में सबसे बेहतरीन जमात जो दी गई वो तेरे साथी हैं, तुझसे बेहतरीन साथी किसी को नहीं दिए गए, उनके दिल में तेरी मोहब्बत इतनी ज़्यादा है, अपनी जान से ज़्यादा, माल से ज़्यादा, इज्जत से ज़्यादा, हर चीज़ से ज़्यादा इज्जत है। मेरे भाइयों, वो सहाबा जिनके ताल्लुक से कुरान बारहा बारहा उनकी पाक दामनी को, उनको असर रसूख को, उनकी इज्जत इकराम को, उनकी फजीलत को बयान करता है, वो सहाबा की जमात इख्तिलाफ नहीं, इंतिशार का शिकार हो जाती है। इंतिशार करने वाले, मैंने क्या कहा, मुसलमान इख्तिलाफ नहीं करता, मुसलमान इख्तिलाफ नहीं करता, इख्तिलाफ मुसलमान इख्तिलाफ करता है, इंतिशार नहीं करता, इंतिशार मुनाफिक करता है। शायद के बात समझ में नहीं आई, मिसाल देता हूं कि देखो, मुनाफिकों ने इंतिशार किया या नहीं किया, और उस इंतिशार की वजह से सबसे ज्यादा मुसलमानों को नुकसान हुआ।
अब्दुल्ला बिन उबई, सब नाम जानते हैं, यहूदी, जाहिर में मुसलमान, उसके बाद अब्दुल्ला बिन सबा, जाहिर में मुसलमान, लेकिन ये दोनों मुनाफिक, इन जालिमों ने, इन मुनाफिकों ने ऐसी चाल चली कि सहाबा की जमात को आपस में लड़ा दिया। इन मुनाफिकों ने ऐसी चाल चली कि एक तरफ अली मुर्तजा खलीफतुल मुमिनीन है तो दूसरी तरफ उम्मत की माँ अम्मा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा है और अब्दुल्ला बिन जुबैर हैं, वो सहाबी जो अशरे मुबशरा में से हैं। ऐसे अजीमुल मर्तबत, ऐसे जलील कद्र असहाब को आपस में इन जालिमों ने लड़ा दिया और वो असहाब इंतशार का शिकार हो गए। आपको मालूम है सबसे ज्यादा इस जंग में, जंग जमल में शहीद हुए अस्हाबे रसूल। क्या आपस में लड़े? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। दोनों मासूम, दोनों पाक दामन, लड़ाने वाले मुनाफिक हैं जो मुसलमान बनकर लड़ाए हैं। तो इंतशार उन्होंने कराया, उस इंतशार का ये भोले भाले सीधे साधे अल्लाह के नेक मुत्तकी परहेजगार बंदे शिकार हो गए और सहाबा के कसीर तादाद शहीद हो गई। किसने लड़ाया भाइयों? इन मुनाफिकों ने, इंतशार करने वालों ने। उसी के फौरन बाद जंगे सिफीन में कौन? अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन, 22 साल से गवर्नर, कातिबीन वही में से शामिल, ऐसे अजीमुल मर्तबा सहाबी को अली रजी अल्लाह ताला अन से लड़वा दिया। किन्होंने? क्या मुसलमान लड़े? नहीं लड़े मुसलमान, आपस में नहीं लड़े। लड़ाने वाले मुनाफिक हैं, इंतशार करने वाले मुनाफिक हैं, ये भोले भाले इनके जालिमों के इंतशार का शिकार हो गए। और इन दोनों जंगों में तकरीबन मुअर्रिखीन यहां तक लिखते हैं, इस इंतशार की वजह से, इन मुनाफिकों के इंतशार की वजह से अस्हाबे रसूल की तकरीबन 70,000 की तादाद शहीद हुई, जबकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी दौरे हयात तैयबा में तकरीबन 2,500 सहाबी शहीद हुए, पूरी दौरे हयात तैयबा में। लेकिन इन मुनाफिकों की चाल की वजह से, इन मुनाफिकों की शर्त पसंदी की वजह से मुसलमानों को लड़ा दिया, और उन मुसलमानों को जो इस उम्मत के अजीम सरमाया थे, अजीम दौलत थी, उन जालिमों की वजह से सबसे ज्यादा नुकसान उठाने वाले मुसलमान हुए। तो मेरे भाइयों, ये है इंतशार। तो याद रखना, इख्तिलाफ मुसलमानों में हो सकता है चंद उसूलों के साथ, और इंतशार मुसलमानों में नहीं होता, इंतशार मुनाफिकों में होता है, मुनाफिक करते हैं। तो अब जरा सोच लो, होश के नाखून लेना आज के बाद। अल्लाह से अहद करो कि इंशाअल्लाह आज के बाद हम हरगिज इंतशार नहीं करेंगे, ऐसा लग रहा करेंगे, इरादा है? इंशाअल्लाह बोलो भाई, इंशाअल्लाह आज के बाद हरगिज इंतशार नहीं करेंगे, आज के बाद इंशाअल्लाह किसी भी शर पसंद का साथ नहीं देंगे, आज के बाद किसी भी ऐसे इंसान का साथ नहीं देंगे जो शर फैलाने वाला होगा। हाँ, अल्लाह से दुआ करो कि अल्लाह ताला हमें दीन को सही तौर पर समझने की तौफीक अता फरमाए। मेरे भाइयों, इख्तिलाफ और इंतशार का हल एक ही है, क्या? फइन तनाज़अतुम फी शैइन फरुद्दूहु इलल्लाहि वर्रसूल, कि जब भी तुम्हारे दरमियान इख्तिलाफ या इंतशार हो जाए और तुम इंतशार का शिकार हो जाओ तो उसको लौटा दो अल्लाह उसके रसूल की तरफ। तो हमेशा जब भी तुम्हारे सामने सही दलील आ जाए तो अपनी ज़बानों को खामोश कर लेना, क्यों? एक मुसलमान की शान है जैसे अस्हाबे रसूल ने अपनी ज़बानों को खामोश कर लिया था। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे कहने से ज़्यादा और हम सबको उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह, जो मैंने कहा, जो गलत कहा, अल्लाह उसकी मैं माफ़ी का तलबगार हूँ। अल्लाह, जो मैंने सही बातें तेरे बंदों के सामने रखी हैं, अल्लाह हम सबको उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमा। अक़ूलु क़ौली हाज़ा, अस्तग़फिरुल्लाह लि वलकुम अजमईन।